Subscribe and hit the bell icon to never miss an update from eTimes TV. Hi Mansi, hi Kapil, how are you? Welcome to eTimes TV. Hi, thank you, thanks a lot. Hey, I'm good, how are you? And happy birthday. Thank Kapil. You so much. Thank you. Yes. So what yes, is the plan? How are you guys planning to celebrate today? Well, अभी तक तो हम घर के सारे काम कर रहे थे, household chores, we were completing everything, cleaning and all that was going on. Now we will think of something. Yeah, might plan something. Yeah. तो लेकिन शादी के बाद का पहला birthday है तो कोई surprise नहीं है मानसी की तरफ से, या मानसी ने कुछ कर रखा है बताना नहीं है? या कुछ बता नहीं रही है, there is something plan, I don't know. अरे नहीं कुछ नहीं है, कुछ नहीं है. शादी अभी अभी हुई है, शादी के बाद का पहला वैलेंटाइन डे, उसके कुछ प्लान है कि नहीं? वो तो स्पेशल करने के सोच रहे होंगे. वी आर प्लानिंग टू गो आउट समवेयर, वो भी मैंने इसको नहीं बताया. Okay. So that is a surprise, but हाँ उतना इसको पता था that we are going somewhere. So it can be a mix of birthday and Valentine, because just एक दिन पहले इसका birthday है Valentine से, एक दिन बाद हो जाता exactly Valentine पे हो जाता birthday. So I'm clueless कि कल क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है. But yeah, we this the plan this you know that we are going somewhere. So अगर you know Valentine's Day की बात करें, love की बात करें, तो अगर मैं individually आप दोनों से पूछूं, मानसी for you what is love? How do you define it? I think love is when you are able to tell that person whatever is there you know in your heart, and आप किसी भी वक्त हो आप हर चीज share कर सके उस इंसान के साथ. You know, ऐसा कुछ forever और ऐसा companion होना चाहिए, या जो भी आगे you know whatever whosoever people they want to choose their companion, but look for this quality definitely that you know you're able to share each and every thing with that person. Like कुछ भी hesitation ना हो कि oh God मैं ये बात उनको कैसे बताऊँ, मैं ये बात share करूँ या नहीं करूँ. No, you should be completely transparent. Then that is the first step to love, I think. And then of course followed by sharing, caring, understanding and all that. Yeah. But yeah, you should be able to be yourself in front of that person. Yes, yes. Jo aapko change na kare basically. Yes. Kapil, aapke liye? Yeah. I think I'll go with the same answer jo Mansi ne bataya. Don't be copycat. I'll just back up the answer. The same thing, it's very important ki samne wale insaan ke saath understanding bahut achhi honi chahiye. For me, love is where you're able, again, where you're able to share everything, each and everything, be it bad, be it good, depressing or happy. Should be happiness. Able to listen to your guitar. Yeah. I play a lot of guitar, so yeah, should be able to listen to should metal. Not get irritated to his guitar. And yeah, should be able to, you know, adjust and understand the other person as well. और फैमिली आल्सो आई गेस इट्स फैमिली एज़ वेल यस लाइक एक दूसरे की फैमिली को भी और फैमिली प्रॉब्लम्स को भी जो अच्छे से अंडरस्टैंड करे. राइट. या और यू नो अगर आप दोनों की लव स्टोरी की बात करें तो हमें थोड़ा बहुत तो पता ही है कि यू नो यू गाइस मेट थ्रू कॉमन फ्रेंड्स, लेकिन पहला मूव किसने लिया था? नो पता है, हम आपको करेक्ट बताते हैं. तो प्लीज टेल मी या प्लीज टेल मी अबाउट योर लव स्टोरी. First time? Yeah, first time. So, we met on a Honda TV commercial. We shot together, I think. I was sitting on a bike behind him. He was riding the bike and he was also acting in that TVC. That time, like 7-8 years back, he used to do... 7-8, I think more than that. Yeah, 8 years back. So, I was also new. And we just did an ad together. And then we lost touch. उसके बाद हम Facebook पे जैसे add कर देते ना एक दूसरे को, तो बस acquaintance थे. So we had just added each other on Facebook और 7-8 साल से बस एक दूसरे को ऐसे कभी birthday wish कर दिया Facebook पे, उतना ही. And then
2 years back, then he called me for a shoot. Main bhul gaya. I was saying he kapil batayega. Now from here, take on. So 2 years back, when I was into photography, like I am a photographer, so I had my fashion. So uske liye I called Mansi to model for that shoot. Hmm. And then after that, a few months later, she called me then for I a shoot. I called him for a shoot. And then we started talking. And then we collaborated. Basically. Okay. Yeah. But pehla move kisne liya? Aur aapne kis tarike se propose kiya? So we were friends actually. Yeah, hum kafi 6-7 mahine tak hum log bas phone pe hi baat karte rahe. Aur we were friends and kafi time baad, you know, we took that step that we can date each other and we should date each other. Maybe, you know, like we are good for each other. It was a very mutual thing. Yeah, till that time only like good friendship and good understanding was going on. And I think wohi reason tha that we are together now. Because I think wo jo understanding of mutual ek relationship care, yeah. Care, we built up in that duration. I think, yeah, that's why we are here. Married. Yeah. We still can't believe. Like, abhi aaj subah maine jo post dala, I wrote in that like I still can't believe we are married. और शादी भी इतने धूमधाम से हुई है आप लोगों ने. You know, you guys made sure कि शादी तो करनी है लेकिन उसके साथ हर चीज enjoy भी करनी है, सारे functions enjoy करने हैं. But you know होता क्या है couples के साथ कि वो इतना तामझाम में busy हो जाते हैं कि उनको पता भी नहीं चलता कि शादी कब हो गई. Because they are so busy, you know, coordinating everything. तो आप लोगों के साथ कैसा हुआ? हम इतना बिजी हो गए थे कि दो दिन में हमने जो भी बुफे थे खाने के, हम एक बार भी हमें खाने को नहीं मिला. Oh my God. So we were so busy, but then there were lot of friends actually because COVID wedding हो गई थी and lot of relatives cancelled. So it was all the Bombay friends that we had and they made the wedding very happening. Like iske bhi kafi all his friends, like I'll tell you one incident. हम लोग एक्चुअली शादी वाले दिन जब एंट्री होती है, ब्राइडल एंट्री होती है, तो हम लेट हो गए थे तो म्यूजिक बंद हो गया था. 10:30 के बाद म्यूजिक बंद हो जाता है. सो देयर वाज नो म्यूजिक इन माय एंट्री. सो हिज फ्रेंड्स दे सैंग सॉन्ग्स व्हाइल आई वाज एंट्री दैट या मतलब आई डोंट फील कि ओ गॉड देयर इज नो म्यूजिक. एंड देन जयमाला के टाइम पे गाना बजना था तारे हैं बाराती. ओके आई टोल्ड द instrument guy that please play this song, but because there was no music, there was no song at all when we were doing Jayamala. So then his friends sang songs and all. So then his friends and my friends, Surbhi, Shrenu, Neha, Minal, everybody made the wedding so happening that we also were having fun. And especially the Sangeet. Yeah, the Sangeet was fabulous. Like, we enjoyed Sangeet so much. He started with his guitar. Which I... बट यू नो मानसी, हर लड़की के लिए एक सपना होता है कि यू नो उसकी शादी इस तरीके से होगी, उस तरीके से होगी, ये लहंगा होगा, ये आउटफिट होगा. आपकी शादी का सबसे मेमोरेबल मोमेंट आपके लिए कौन सा रहा? I think it's a series of memories. Series काफी सारा संगीत से भी शुरू करें. एक्चुअली फर्स्ट फंक्शन मेहंदी तो हमें पता ही नहीं चला कहाँ चला गया. उसके पहले जब एक रात पहले जब मेहंदी लगी, एक्चुअल में मेहंदी लगी, एंड देन दैट इज व्हेन द फंक्शन एंड एवरीथिंग वाज स्टार्टिंग. तो हाँ, तब वो भी अच्छा मोमेंट था. मेरी दो मासियां आ पाए, बाकी सारे रिलेटिव नहीं आ पाए. सो दो मासियां आ पाए चंडीगढ़ से, उन्होंने काफी गिद्दा वगैरह और बोलियां पाते हैं पंजाबी में, तो उन्होंने वो उससे थोड़ा उन्होंने धूमधाम शुरू की. फिर हाँ, नेक्स्ट इवेंट हमारा संगीत का था. संगीत इतना हैपनिंग हो गया कि हमें भी नहीं समझ आया कि इतना अच्छा कैसे हो गया संगीत हमारा. Like we wanted the sangeet to last a little more longer. Yeah, it was so good. It was so good. Even all the friends, like जाते जाते सब friends ने हमें बोल के गए कि it was like we enjoyed a lot. Like they, the friends, they enjoyed a lot. Even the oldies enjoyed a lot. सारे काफी सारे दो तीन ये मोमेंट्स जो थे शादी के. आई थिंक वी एंजॉयड ऑल द फंक्शन. दो हमारे लास्ट सेकंड डे काफी डिले भी हुए हल्दी पे. हम लोग मतलब 10:30 बजे की हल्दी थी और वो
चार बजे हुई है विजया, मतलब इट वाज सुपर डिलेड. आई थिंक शायद कपिल तो कंप्लेंट भी कर रहे थे कि उन्हें पंडित पे ट्रस्ट नहीं है, प्रीस्ट पर ट्रस्ट नहीं कर रहे. वीडियो देखा था हो गए. But I think it's sab shaadiyon mein hota hai delay, so yeah. I think it's okay. Yeah. Everything went like amazingly well. Ritual ke time pe kuch hua tha Avansi, jo you know hamesha aapko yaad hoga while performing the rituals, chahe wo sindoor ke time pe ho, chahe wo pheron ke time ho, you know jab you know specially sink in hota hai dheere dheere ki you know ye Om Swasti. Rituals jab wo pandit ji ne hame na, hamare pandit ji bhi bahut interesting the, jo saat vachan hote hai na, to saat vachan har ek vachan wo itne acche se samjha rahe the na कि ये वचन अब इस वचन में ये है कि वो डिफिकल्ट वाला वचन दैट यू वोंट लुक एट सम अदर. उन्होंने बोला कि ये एक वचन है जो ये सबसे कठिन वचन है और अगर एक एक मर्द इसे अच्छे से कर ले तो शादी कभी टूटे ही ना. वो सातवां वचन वो लास्ट वचन था और वो यही वचन था कि किसी और से किसी और स्त्री की तरफ तो ऐसे वो वचन इतने अच्छे से बता रहे थे और हमें हर वचन के बाद हम दोनों को ओम स्वास्ती बोलना था. वो इतना मेमोरेबल हो गया कि अब हम सुबह उठते ओम स्वास्ती और गुड नाइट ओम स्वास्ती, ऐसे कुछ भी चाय बनानी हो तो ओम स्वास्ती प्लीज मेक टी फॉर मी ऐसे. दैट बिकेम वेरी उन्होंने एक्चुअली वचन बहुत अच्छे से समझाए और सब बाकी सब पीछे मस्ती कर रहे थे पर जब वो वचन बता रहे थे तो सब आगे आ गए और सब सुन रहे थे, सब हुटिंग हुटिंग करने लग गए वचन के टाइम पे. सो या दैट वाज अ रियली मेमोरेबल मोमेंट. और अगर यू नो रिलेशनशिप की आप दोनों की बात करें, हालांकि आपका प्रोफेशन काफी यू नो अंडरस्टैंडिंग है क्योंकि ये भी पहले यू नो एक्टर भी रह चुके हैं टीवीसी वगैरह जैसे आप बोल रहे हो और प्लस ही इज अ यू नो फोटोग्राफर, सो ही नोज कि मीडिया लाइन का या प्रोफेशन का क्या किस तरीके से रिक्वायरमेंट्स हैं. बट आप दोनों को क्या लगता है कि एक रिलेशनशिप में अगर पार्टनर आपका सेम प्रोफेशन से हो तो वो एक ब्लेसिंग होता है या फिर आपने हमेशा से सोचा था कि यार कोई प्रोफेशन के बाहर का ही होना चाहिए सो दैट यू डोंट हैव यू नो टू मच ऑफ द प्रोफेशन ऑल द टाइम. That's a good question actually. Actually मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं कि मुझे कोई business family का चाहिए या मुझे profession का नहीं चाहिए. Like I know I see people saying कि यार same profession का नहीं होना चाहिए, actor नहीं होना चाहिए यार. But ऐसा मैंने कभी सोचा नहीं. I just wanted to have a good understanding and good bonding with someone and luckily I got it in him. But हाँ मैंने ऐसा सोच समझ के नहीं किया कि मुझे ये नहीं चाहिए वो नहीं चाहिए. बट आई थिंक इट्स अ गुड थिंग दैट ही इज आल्सो इन दिस मीडिया लाइन एंड ही डज अंडरस्टैंड ऑल द टेक्निकल टर्म्स एंड आई अंडरस्टैंड व्हेन ही टेल्स मी ऑल द टेक्निकल टर्म्स. सो आपकी एनर्जी वेस्ट नहीं होती है डबल डबल समझाने में. सो यू नो ही अंडरस्टैंड दैट इट्स अ केमिस्ट्री इन द बोथ वर्ल्ड्स. सो पर्सनल एंड इट्स अ ब्लेसिंग कि हां कि वो मीडिया में भी है प्लस देन देयर इज अ गुड अंडरस्टैंडिंग सो दैट यू नो वी कैन वर्क आउट थिंग्स वेल. कपिल आपके लिए योर कंपेनियंस प्रोफेशन रियली शुडंट कम इन द वे. आई थिंक इट्स द पर्सन क्वालिटी इट्स अ पर्सनस क्वालिटी दैट यू कैन शेयर विद यू नो फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइफ एंड ऑफ कोर्स चेरिश. प्रोफेशंस की कैन चेंज आल्सो लेटर इन लाइफ तो आई थिंक इट्स नॉट अ रिक्वायरमेंट एज सच यू नो इट्स जस्ट अ पर्सन एंड व्हिच आई वाज यू नो आई फाउंड इन हर एवरीथिंग. लेकिन काफी लोग कपिल यू नो ऐसा सोचते नहीं है क्योंकि लोगों का ये कहना होता है लकीली फॉर यू यू हैव सीन बिकॉज आप थोड़ा बहुत एक्टिंग कर चुके हैं और आप यू नो फोटोग्राफर भी हैं तो आपको जानकारी है उस प्रोफेशन की. नहीं तो लोगों के बहुत सारे मिथ्स होते हैं. अच्छा एक्ट्रेस है तो यू नो ऐसी इंडस्ट्री है, रोज पढ़ते रहते हैं मीडिया में, रोज रूमर्स सुनते रहते हैं, लिंकअप्स ये वो, तो लोगों का बहुत यू नो बहुत सारे मिथ्स होते हैं एक्ट्रेसेस के बारे में. व्हेन यू मेट मानसी, ऑब्वियसली बात है कि मैं मानसी को उनके फर्स्ट शो से जानती हूँ, भले ही वो मुझे ना जानती हो या याद ना रखे, बट मुझे याद है कि उनका फर्स्ट शो आ रहा था जी टीवी पे, तब मैंने उसके लिए उनका इंटरव्यू किया था. तो आई हैव सीन हर यू नो करियर एंड हर प्रोफेशन. बट when you were getting married to an actress or when you were dating, aapke dimag mein kuch myths the ki you know actresses hai actress hai you know us profession ke bare mein hum itna sunte rehte hain, hum common log hain, hum itni sari baatein sunte rehte hain, aapki kya thinking thi us samay? I think I never really wondered about that perspective of her
But yeah, it was more of the chemistry that we started with. Like any inhibitions actually, yeah, like, if you had? Not really. Not really. It was very smooth. It was a very smooth process for me. I think mujhe thoda inhibition tha. Like what you're saying, no, ki maybe how will his family react? Thoda sa inhibition tha, but then the family was also okay with everything. So हाँ मुझे थोड़ी थोड़ा सा ये लग रहा था that what you're saying ना कि लोगों का होता है perspective ऐसा होता है वैसा होता है तो but then he never bothered about that thing and then family was also fine. Yeah, maybe जैसे इन्होंने बोला कि शुरुआत से उन्होंने profession उनके लिए कुछ था नहीं he was actually focused on कि person कौन है so इसलिए उन्होंने कभी bother नहीं किया right. जब डेट कर रहे थे आप लोग तब तो कुछ मेमोरेबल वैलेंटाइन्स डे रहे होंगे एक्चुअली हमें अभी 2 साल ही हुए हमें और आल्सो क्योंकि हर साल इसका बर्थडे एक दिन पहले आ जाता है वैलेंटाइन से पहले सो आई थिंक बोथ द इयर्स वी हैव आई हैव गिवन हिम अ सरप्राइज ओनली विद लाइक इसको पता नहीं होता कि इसके फ्रेंड्स आ रहे हैं बट आ जाते हैं देन बोथ द इयर्स ही सरप्राइज ओ माय गॉड ये क्या हो गया आपके लिए प्लान कराया या स्पेशल फील कराया जो आपके लिए यू नो यू विल चेरिश लाइफ लॉन्ग इन दीज टू इयर्स एक्चुअली ही कीप्स डूइंग स्मॉल स्मॉल थिंग्स ही कीप्स डूइंग दैट दैट आर सो मेमोरेबल लाइक घर पे ही समटाइम्स ही विल मेक अ कैंडल लाइट डिनर सॉर्ट ऑफ अ टेबल ऐसा कर देगा बट अभी तक तो मोस्ट रोमांटिक आई थिंक इट हैज बीन दैट संगीत नाइट ओनली व्हेन ही प्लेड गिटार फॉर मी दैट हैज बीन या वेरी स्पेशल टिल नाउ एंड कपिल आपके लिए कपिल आपके लिए मानसी ने कभी कुछ स्पेशल किया हो आई थिंक इट्स ऑलमोस्ट एवरी डे शी मेक्स अमेजिंग चाय समटाइम्स And sometimes, but whenever you make, actually. I think the first birthday that we celebrated together was really memorable and special for me. I had no idea, absolutely no idea. Iske sare friends, mere sare friends, ek saath aa gaye. And we had He's not used to so much social gathering. Yeah. And yeah, but it took him a time to realize that I am little social and, you know, ekdam se itne log aa gaye birthday ke liye. I think that was the most memorable birthday अभी तक। और आपकी सालिया तो सारी मतलब actresses रही हैं तो जूता चुराई के मौके पे कितना जेब खर्च हुआ? I don't remember. I think ज़्यादा नहीं 15-20 15-20 हाँ मतलब सालिया थोड़ी दिलदार निकली ज़्यादा परेशान नहीं किया एक्चुअली इतना लेट हो चुका था ना एवरीबॉडी वाज सो टायर्ड एवरीबॉडी इज लाइक चलो लेट्स गो विद द फ्लो राइट अच्छा यू नो जब एक रिलेशनशिप में रहते हैं तो आप दोनों के हिसाब से सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या होती है जो एक रिलेशनशिप को आगे तक लेकर जाए या यू नो स्ट्रॉन्ग बनाए रखे क्योंकि हम अक्सर आजकल के लाइफ में हम सुनते हैं कि 15 years long relationship, 10 years long relationship, you know, लोग साथ में नहीं रहना चाहते सबका पर्सनल ओपिनियन है we shouldn't comment on it, but आजकल relationship बहुत fragile हो गई है लोग उतना ज्यादा एक दूसरे के साथ adjust करने के लिए नहीं है उतने ज्यादा they are not open. आपके हिसाब से what is that one requirement that you think that is the must for a relationship to carry? I have a one word answer. It's communication. Yeah. I think if you have the communication between both of the people, like that's the best way to like tell your things, anything that you want to share with the person. Clear communication is a must. Even if you're like going through anything, like, you know, individually a person can go through something. There are ups and downs and if you're stressed and there is depression because we are in urban cities. बहुत कॉमन चीज है सो इवन इफ यू आर गोइंग थ्रू समथिंग इंटरनल यू नीड टू शेयर विद योर पार्टनर कई बार पेरेंट्स नहीं कर पाते हैं बट यू नीड टू एटलीस्ट शेयर एंड कम्युनिकेट वेल विद द पार्टनर दैट आई एम गोइंग थ्रू दिस थिंग एंड आई थिंक पेशेंस एज वेल लाइक इफ लाइक वंस कम्युनिकेशन इज देयर सो एवरीथिंग फॉलोस या
यू नो सब बोलते हैं कि शादी के बाद जिंदगी बहुत चेंज हो जाती है, लाइफ चेंज हो जाती है. फॉर यू गाइज हैज इट चेंज, और क्योंकि आप पहले से फ्रेंड्स थे तो ज्यादा चेंजेस आए नहीं? हुआ तो है, मतलब थोड़ा चिढ़ेगा, बट देन इट्स लाइक समवन इज देयर विद यू 24/7. दैट इज व्हाट, मतलब वो मेरे को थोड़ा अलग लग रहा है, थोड़े और टाइम में एडजस्ट होगा, यू नो. बट ऑफ कोर्स इट्स अ गुड थिंग, इट्स अ गुड थिंग, इट शुड बी अ गुड थिंग, इट्स अ गुड थिंग. बट यू नो लाइक शेयरिंग योर स्पेस, हां शेयरिंग योर स्पेस विद समवन एल्स, शेयरिंग योर स्पेस. So, आप एक से दो हो गए हो, of course, that's a different thing. And it will take some more time and then we will be able to, you know, accept that we are married. Yeah. तो अभी वो sink in हो रहा है धीरे धीरे. Sink in हो रहा है धीरे धीरे. और few months में properly sink in हो जाएगा. But I'm glad that it's not a like panic kind of thing, you know, कि शादी हो गई, शादी हो गई. It's very soothing and very. बट वो लड़कों के साथ ज्यादा होता है ना कि अपना स्पेस बांटना पड़ता है, यू नो अपना बेडरूम शेयर करना पड़ता है, कबर्ड कबर्ड शेयर करना पड़ता है. नॉट रियली, मतलब बचपन से आई हैव एन ओल्डर ब्रदर, सो उनके उसके साथ मैं रहता था पहले, तो आई वाज शेयरिंग अ रूम, शेयरिंग अ कबर्ड, सो नॉट रियली. थैंक यू सो मच गाइस. कोई वैलेंटाइन मैसेज फैंस को देना है, कुछ कहना चाहते हैं कपल्स को? Yes, happy Valentine's Day to all the couples, and especially to all the newly married couples like us, or the ones who are newly in love. I hope you all be in love and remain in love and keep trusting each other and keep having amazing understanding. Keep giving surprises to each other. Or watching rom-coms with each other every other night, not every night, I would say. Itna bhi TV mat dekho. Thank you so much for taking out time and talking to us. Thank you so Vijay. Much. It was lovely talking to you. Same here. And I do remember. Thanks. You got to have a happy Valentine's Day. Yeah. Happy Valentine's. Thank you. Bye. Thank you. Bye. Take care. Bye.